अस्सलामुअलैकुम। तुम देख रहे हो मेरा यूट्यूब चैनल अहमद कुरबान। आया सुपर मार्केट के तलाजा हो गया खराब, अग लगे तलाजा लीक हो गया। तो अभी हम देखते हैं भाई तलाजा लीक कितों होया। ਅਸੀਂ ਫੈਰੀ ਲਾ ਕੇ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਇੱਧਰ ਤਲਾजा आ जगह तो लीक होया बई। नज़र आ रहा है आ लीक हो गया तलाजा। असं उन्हें लाने टांके फिलहाल इसकी गैस स्टोर करनी पैनी है। फैन खोलिया मैं अंदर साइड में टांके लावांगा। तो जी असी उन्हें टांके लाने तो पहले सानू तो पहले गैस खोलनी पैनी है जी, क्योंकि मेरा थले आवाज़ जरा है शर्ट वाल वो खराब होया। तो मैं इधर गैस खोलनी, गैस है वाया कर देनी, मैं फिर गैस भरा के जी टांके ला के फिर ये गैस भरा के। सारी लाया कर देनी। लीकर आती है, लीकर जा रहा नाल निकली आने फिर चल आ भी बाल खोलना बना। शोर बहुत हो रहा ताकि तुहानू समझ कोई नहीं आनी, क्योंकि गैस है ही कोई नहीं, गैस तो सारी लीक हो गई।